वेलकम टू सुदन सीएनजी। इको गाड़ी है, 1 साल पहले हमने फिटिंग किया था। इसका ना लॉक हो गया था किट गैस पे। अभी ये गाड़ी गैस पे आ चुकी है। इसका हमने पिस्टन खोल के साफ किया। इनका कॉइल काम कर रहा था, आपको दिखाएंगे, देख सकते हैं। गाड़ी गैस पे आ चुकी है और भैया से बात कराएंगे हमारे पास कहाँ से आए थे। भैया नमस्कार। नमस्कार। आप मेरे को बताओ, आप मेरे पास कहाँ से आए थे? पालघर से। आपने कितनी जगह पे गाड़ी दिखाया, सॉल्व हुआ? नहीं। अभी आपको प्रॉब्लम आ रहा था ये? हाँ। कितने दिन से प्रॉब्लम था भाई? ये प्रॉब्लम 10 दिन से चल रहा था। तो अभी आपने कॉइल डाला, कॉइल डालने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व हुआ? नहीं। मगर उसके अंदर क्या प्रॉब्लम आया था? वो आपने बोला बताया पिस्टन का कुछ जाम हो गया था। उसके अंदर पूरा ना काला काला बन गया था, तो उस वजह से वो पिस्टन उनका काम नहीं कर रहा था। और हमने अभी इनका पिस्टन का पूरा क्लीन किया, आपके सामने खोल के क्लीन किया। अभी गाड़ी गैस पे आज गई है और गैस पे भी ना इनका मिक्सिंग गैस आ रहा था। मैंने इनको बताया तो अच्छी जगह पे गैस भराओ।